फॉर्मेलिटी से मदद ले रहा है भाई। अरे सर आप चिंता मत करो सर, मेरा नाम है डॉक्टर साइंटिस्ट वाला, और मैं आपका सभी दूर मतलब सभी कठिन सामनाओं को मैं रोग को मैं ख़त्म खलास कर दूंगा। मेरा नाम है डॉक्टर साइंटिस्ट वाला। हा हा हा। ओए भाई तुझे कितना पैसा लगेगा भाई? मेरा जल्दी से पूरा सब कुछ ठीक कर दे रहे यार, बहुत दुख रहा है भाई। जल्दी कर दे रहे यार। अरे सर आप चिंता मत करिए, पहले आपको क्या हुआ है वो तो बताइए सर, तभी मैं आपको ठीक कर सकता हूँ सर। अरे पहले मैं बोलना चाहता था कि कितने पैसे लगेगा पे? सर पैसे की बात छोड़िए सर, पहले आप मेरे साथ चलिए सर प्लीज़। आपका कुछ हो गया है तो इधर नहीं, ऑपरेशन नहीं हो सकता आपका प्लीज़ सर। तुम मुझे कहाँ लेके जाते थे पहले बोल, मेरा क्या हो गया है भाई? मेरा तो हड्डी बचा है भाई, क्या करूँ मैं अब? मेरा तो पूरा हड्डी बच के भाई साहब, प्राइम मिनिस्टर का गुंडा लोग मुझे मार डाला है पे। ऑपरेशन क्यों करना है? मैं इसे कहाँ ले जा रहा है? प्लीज़ सर आप मेरे साथ चलिए सर, तो आपका हड्डी बचा तो आपका ऑपरेशन करना होगा, आपका हड्डी उधर का बचा ऑपरेशन करके आपको ठीक करना होगा सर। प्लीज़ चलिए मेरे साथ। ठीक है चल जल्दी चल, जहाँ लेने चल, पर मुझे ठीक कर दे यार, बहुत दुख रहा भाई। आपको और फिर ठीक कर देता हूँ, आइए मेरे साथ सर। भाई तू मुझे कहाँ लेके आया है? तो स्कूल में लेके आया भाई, तू लेके आया जल्दी बोल। हा तुझे क्या लगा नरेंद्र, मैं तेरे को ऐसे जाने दूंगा। आ जाओ मेरे साथियों। अरे ये तो मैंने इन लोगों को इतना है, इन लोगों ने मेरा हड्डी बचाया भाई, इनको मारना पड़ता लगता है मुझे। अरे भाई तुम लोग इधर क्यों आए हो? यही तो मेरे बॉडीगार्ड थे, इन लोगों को मेले पठाकर तुझे मारने का प्लान बना था। तू तो गया नरेंद्र मोदी।